राम राम जी। देखिए, मैंने आपको बैंगन दिखाया था। ये देखिए, बैंगन में एक गड़बड़ हो गई है। ये सफ़ेद बैंगन नहीं, ये काला वाला, वही नीला वाला, पर्पल वाला बैंगन है। देखिए, मेरे बैंगन आ गए हैं कितने बड़े बड़े। ये देखिए, एक बैंगन ये लगा है। अरे एक सेकंड, ये देखिए कितना बड़ा बैंगन लगा है। और ये देखिए, मैंने आपको फूल दिखाए थे बैंगन के। ये देखिए बैंगन लगा है। और अभी देखिए फूल लगा है। इधर भी फूल लगा है, इधर भी फूल लगा है, इधर भी फूल लगा है। ये देखिए, इधर भी छोटू सा बैंगन लगा है। कहाँ गया, नहीं दिख रहा। हाँ,